हेलो, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल माय टाइपिंग क्लास। तो जैसा कि आपको पता है, मैं डेली आपको टाइपिंग की वीडियो बनाकर सिखाता हूं। तो आज हम लोग यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर की टाइपिंग करेंगे, वो भी हिंदी में। ठीक है, तो हमको कर सकते हैं, जैसा कि मैंने पिक लगाया हुआ है कि आपकी उंगली इसी तरह से अपनी फिंगर को रखना है। ठीक है, उंगली वो जैसा फोटो दिखाएगा। ए पर कौन सी रहेगी? फोकस कर रहेगी, रिंग फिंगर एस पे रहेगी, डी पे रहेगी, और थंब के पास जो फिंगर होती है वो हमारी किस पर रहेगी? जी पर रहेगी। ठीक है, एफ और जी दोनों पर रहती है। ठीक, इसी प्रकार राइट हैंड की रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं हमारी क्या स्पीड रहती है टाइपिंग की। ठीक, और हम टाइपिंग जो है वो अपनी किस पे करेंगे? एयर टाइपिंग पे करेंगे। और अगर आप लोग भी अपनी स्पीड को जरूर कमेंट में बताया करें कि कितनी स्पीड आपकी आ रही है। ठीक है ना? तो हम आते हैं ऑल एग्जाम टाइपिंग, यहाँ से सिलेक्ट करेंगे यूपी पुलिस, और ये हो गई हमारी 400 वर्ड वाली हिंदी। यहाँ हमने सिलेक्ट किया हिंदी मंगल। एक चीज़ की यूपी प्लस SI ASI कंप्यूटर ऑपरेटर हिंदी टाइपिंग। ठीक है, और यहाँ से हम पैराग्राफ ले लेते हैं। इसमें पैराग्राफ नहीं आ रहा है दोस्तों, दोबारा देखते हैं। यहाँ आए और यहाँ से हमने कंप्यूटर 400 वर्ड हिंदी 6 की लेके देखते हैं। पैसेज आर नॉट अवेलेबल फॉर द सिलेक्टेड क्राइटेरिया। ओके, तो हम हिंदी 300 वर्ड वाली टाइपिंग करके देखते हैं। फिर मंगल 14 क्या हुआ आज? यूपी पुलिस हिंदी हिंदी मंगल 14। कोई पैसे नहीं कह रहा दोस्तों, तो यहाँ से ले लेते हैं नॉर्मल अपना कोई भी पैसेज। ठीक, सपोज करो प्राइम मिनिस्टर के ऊपर ले लेते हैं, यहाँ से हार्ड वाला। ठीक है, यहाँ से हम हिंदी की शुरू करते हैं। ठीक दोस्तों, हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न चौधरी चरण सिंह का यह मान्यता कि आर्ट 145 कि भारत की आत्मा गांवों में और गांवों की आत्मा किसानों में बसती है। यह बात बिल्कुल सत्य है, क्योंकि भारत विश्व का एक बड़ा कृषि प्रधान देश है, और यहाँ की अधिकांश जनसंख्या
कृषि पर ही निर्भर और आधारित है। यह भी कह सकते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था भी एक कृषि आधारित अर्थव्यवस्था ही है। 23 दिसंबर को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती है और इसे हमारे देश में राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। उल्लेखनीय है कि वर्ष 1902 में नूरपुर, मेरठ, उत्तर प्रदेश में जन्मे चौधरी चरण सिंह एक भारतीय राजनीतिज्ञ और स्वतंत्रता सेनानी थे, जिन्होंने भारत के 5वें प्रधानमंत्री 1979 से 80 के रूप में कार्य किया। गांधीवादी विचारधारा के चौधरी चरण सिंह ने विदेशी विचारों पर आधारित सहकारी खेती के सिद्धांत का विरोध किया, क्योंकि भारत का किसान अपनी जमीन से भावनात्मक सामाजिक और आर्थिक रूप से जुड़ा है। जमीन का सामूहिक स्वामित्व किसान की मेहनत, जिम्मेदारी
और आत्म सम्मान को कमजोर करता है। उनके अनुसार छोटा किसान अपनी निजी भूमि पर ही सबसे अधिक उत्पादक और स्वतंत्र होता है। उन्होंने नमक सत्याग्रह में भाग लेकर औपनिवेशिक सत्ता के खिलाफ प्रतिरोध दर्ज किया। स्वतंत्रता के बाद उन्होंने सत्ता को साधन नहीं बल्कि किसानों के उत्थान का माध्यम माना। उनका क्रांतिकारी योगदान जमींदारी प्रथा का उन्मूलन था। इससे ग्रामीण समाज में शक्ति संतुलन बदला और शोषण की सदियों पुरानी व्यवस्था टूटी। किसानों को प्रशासनिक स्तर पर ताकत देने के लिए उन्होंने लेखपाल पद का सृजन किया। इससे किसान को पहली बार सरकारी तंत्र में सीधी पहुंच मिली और भूमि अभिलेख अधिकार और न्याय की प्रक्रिया सरल हुई। इस प्रकार चौधरी चरण सिंह केवल नेता नहीं थे बल्कि किसानों के आत्म सम्मान, स्वामित्व और स्वावलंबन के प्रतीक थे।
उनका यह मानना था कि औद्योगिक विकास से पहले हमारे देश की कृषि सशक्त होनी चाहिए। कृषि सशक्त होगी तो हमारे देश की अर्थव्यवस्था सशक्त होगी और हमारे देश की अर्थव्यवस्था सशक्त होगी तो हम सभी सशक्त होंगे। 1965 में तत्कालीन प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने जय 145 जवान जय किसान का एक ऐतिहासिक और प्रेरणादायक नारा दिया था। लाल बहादुर शास्त्री जी की भांति ही चौधरी चरण सिंह जी का यह मानना था कि किसान ही देश की असली ताकत है। उन्होंने कहा कि भारत जैसे कृषि प्रधान देश में खेती को नज़रअंदाज कर क्वालिफाइड। ठीक है, तो मेरी स्पीड ग्रोस स्पीड आई है 25.87 और नेट स्पीड 25.80। ठीक है, एक्यूरेसी 95.32 और क्वालिफाइड। फुल मिस्टेक है 101 बैक स्पेस है। तो ठीक है दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो आप वीडियो को लाइक करें, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैप्पी टाइपिंग।